सुपूजिता पद्म विवेचिता राधा राधे वराध्यते मया। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते। नवजलधर विद्युत वर्ण प्रसन्न बदन नयन पद्मचारु चंद्रवतंस अलकतिलक भालु केशवेश प्रफुल्ल भज भजतु मनरे राधिका कृष्णचंद्र तमादिदेवं कर्णनिधानं तमालवर्णं श्रीतवतारं अपार संसार समुद्र सेतुं भजामहे भागवत स्वरूपं यं प्रवजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं दैपायन विरह कातराजुहाब पुत्रेति तन्मयतया तरवभिनेदु तं सर्वभूतहृदयं मुनिमान तस्मै वृंदाय तुलसी देवी प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवते नमो नमो नारायणं नमस्तुते नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वती व्यासं ततो जयं मुदिरे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। सिरारे मस्त रहा आज स्वामी पूरा खुश। हे गौर हरि क्या करे कुनांद सप्ततितम अध्याय पूरा संपूर्ण प्राय शेष होती। से अध्याय आम आलोचना करें ठाकुर जी गृहस्थ लीला नारद आगमन आज सब दर्शन कर समस्त राणी मान पाखु विदाय ठाकुर जी पहुँच सुधर्मा सभा सुधर्मा सभार उपवेशित समस्त सभासद मानक से आसनारूढ़ समय जरासंधर आबद्ध 20,000 राजा विंशति विंश राजा मानक द्वारा प्रेरित जन दूत सी आसी बंदी राजा मानकर जो प्रार्थना जो आरती ये सब वर्णना कर नारद भी आस नारद नारद को स्वाभाविक दर्शन कर ठाकुर जी अभ्यर्थना करपटे राजा मानकर राजा मान को विपद रक्षा करने जादव मान पूरा प्रस्तुत हो जरासंध सहित युद्ध करने जरासंध सहित युद्ध अभिलाष ने समस्त प्रस्तुति पर्व एप नारद जी कहे युधिष्ठिर महाराज बर्तमान यज्ञ कर
ଆପଣଙ୍କୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ, କାହିଁକିନା ସମସ୍ତ ରାଜାମାନେ ଅପେକ୍ଷା କରିଛନ୍ତି। ସାରା ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡର ବିଶେଷ କରି ତ୍ରିଭୁବନବ୍ୟାପୀ ଯେତେ ସବୁ ଶାନ୍ତ ମହାତ୍ମା ଆର୍ଯ୍ୟ ସଂସ୍କୃତିର ଅମଳାତ୍ମା ବିମଳାତ୍ମା ଦେବତାମାନେ ବି ମହାନ ମହାନ ସମ୍ରାଟ ରାଜାମାନେ ଆସିଛନ୍ତି କେବଳ ଆପଣଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିବା ପାଇଁ। କାହିଁକି ନା ସେମାନେ ଆପଣଙ୍କ ବିଷୟରେ ଶୁଣିଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କ ବିଷୟରେ ଶୁଣି ଶୁଣି ଆପଣଙ୍କ କଥା ଶ୍ରବଣ କରି କରି ଆପଣଙ୍କ କଥାକୁ କୀର୍ତ୍ତନ କରି କରି ଆପଣଙ୍କ ବିଷୟରେ ମନନ କରି କରି ଧ୍ୟାନ କରି କରି ତାଙ୍କ ଅନ୍ତଃକରଣ ପରିଷ୍କାର ହୋଇଛି, ତାଙ୍କ ହୃଦୟ ଏତେ ନିର୍ମଳ ହୋଇଯାଇଛି ଶୁଦ୍ଧାନ୍ତକରଣ, ସେଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିବାର ଅଭିଳାଷ ତାଙ୍କର ଜାଗ୍ରତ ହୋଇଛି, ସେଇଥିପାଇଁ ଆସୁଛନ୍ତି ମହାରାଜ। ତେଣୁ ଆପଣ ଅନୁମତି ଦେଲେ ହେବନି, ସ୍ୱୀକାର ଦେଲେ ହେବନି, ସ୍ୱୀକୃତି କଲେ ହେବନି, ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷରେ। ସେଥିରେ କୃଷ୍ଣ କିଂ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ମୂଳ ବସ୍ତ୍ର ପହଞ୍ଚିଥିଲେ, ଗୋଟେ ପଟେ ସମସ୍ତ ଯାଦବମାନେ ପ୍ରସ୍ତୁତି ହେଉଛନ୍ତି ଜରାସନ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ପାଇଁ, ଏପଟେ ନାରଦଜୀଙ୍କର ଅନନ୍ୟ ବିନୟ ପ୍ରାର୍ଥନା ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞରେ ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାଜନ ସେଜଙ୍କର ଉପସ୍ଥିତ ହେବା ଦରକାର। ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ କେଉଁଠିକି ଯିବେ? ତେଣୁ ନଜର ପଡ଼ିଲା ଉଦ୍ଧବଙ୍କ ପାଖରେ। ଉଦ୍ଧବଙ୍କୁ କହିଲେ, ଉଦ୍ଧବ ତୁମେ ଆମର ବନ୍ଧୁ ସଦୃଶ, ତୁମେ ଜଣେ ବିଦ୍ୱାନ ଚତୁର ମନ୍ତ୍ରୀ, ତୁମେ ହେଉଛ ଯାଦବମାନଙ୍କର ଚକ୍ଷୁ ସଦୃଶ, ତେଣୁ ତୁମେ କୁହ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କ'ଣ କରିବୁ? ଏ ଦୁଇଟା କାର୍ଯ୍ୟରୁ କେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟଟା ଆମ ପକ୍ଷେ ସମୀଚୀନ ଉପଯୁକ୍ତ ହେବ, କେଉଁଟା ପ୍ରଥମେ କରିବୁ? ଉଦ୍ଧବଜୀ ଜାଣିଛନ୍ତି ଭଗବାନ ସର୍ବଜ୍ଞ, ସର୍ବଜ୍ଞ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ଭକ୍ତକୁ ବହୁମାନ କରିବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି, ତେଣୁ ତାଙ୍କରି ଆଦେଶକୁ ପାଳନ କରି ସେ କହୁଛନ୍ତି, ହେ ପ୍ରଭୁ, ମୋରି ମତରେ ଆପଣ ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞ ଯୁଆଡ଼େ ଦରକାର। ତାପରେ ଏଇ ଅଧ୍ୟାୟରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ପଢ଼ିବା ଏକ ସପ୍ତତିମ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଉଦ୍ଧବଜୀଙ୍କର ମନ୍ତ୍ରଣା କ୍ରମେ କ'ଣ ଠାକୁରଜୀଙ୍କର କି ପ୍ରକାର ପ୍ରସ୍ତୁତି ପର୍ବ ହେଲା ଦରକାର। ଯଦି ଠାକୁରଜୀ କହିଥାନ୍ତେ ଅବଶ୍ୟ ସମସ୍ତେ ମାନିଥାନ୍ତେ, କିନ୍ତୁ ଭଗବାନଙ୍କ ଏ ହେଉଛି ବଡ଼ ଚତୁରତା, ସିଏ ତାଙ୍କର ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ଭାବକୁ କୌଣସି ଗୋଟେ ଭକ୍ତ ମାଧ୍ୟମରେ ପ୍ରକାଶ କରନ୍ତି, ଯେଉଁ ଭକ୍ତି ଜଣେ ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ହୋଇଥିବେ। ଇତ୍ୟୋଦୀରିତମ୍ ଆକନ୍ୟ ଦେବର୍ଷେ ରୁଦ୍ଧବ ପ୍ରବୀ ସଭାନାଂ ମତମ୍ ଆଜ୍ଞାୟ କୃଷ୍ଣସ ଚ ମହାମତି। ଶିଶୁକୋବାଚ ମହାମତି ମହାବୁଦ୍ଧିମାନ ଉଦ୍ଧବ, ମହାମତି କୁହାଗଲା ଉଦ୍ଧବ ଅସ୍ତ୍ର ବଡ଼ ବିଦ୍ୱାନ ସେ। ମହାମତି ଉଦ୍ଧବ ଦେବର୍ଷେ ନାରଦସ୍ୟ ନାରଦଙ୍କର ଇତି ପୂର୍ବୋକ୍ତ ରୂପମ ଉଦୀରିତ ବଚନ ଆକର୍ମ୍ୟ ଶ୍ରୁତ୍ୱା। ଉଦ୍ଧବ ନାରଦଙ୍କର ଏହି ପ୍ରକାର ପୂର୍ବୋକ୍ତ ପ୍ରକାର ଯେଉଁ ନାରଦ ବର୍ଣ୍ଣନା କଲେ, ସେ କଥାକୁ ଶ୍ରବଣ କରି ସଭ୍ୟାନ ସଭ୍ୟସ୍ତ ଜନାନାଂ କୃଷ୍ଣସ୍ୟ ଚ ମତଂ ଅଭିପ୍ରାୟଂ ସଭ୍ୟାନାଂ ମତଂ ରାଜରକ୍ଷା କୃଷ୍ଣସ୍ୟ ତୁଭୟମ୍ ଇତିର୍ଥ ଆଜ୍ଞାୟ ସମ୍ୟକ୍ ଜ୍ଞାତ୍ୱା ଅବ୍ରବୀତ୍ ଉକ୍ତବାନ୍। ଉଦ୍ଧବଜୀ ଜଣେ ଅନ୍ତରଙ୍ଗ ଭକ୍ତ, ସେ ଜାଣିଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସ୍ୱାମୀଙ୍କ ଇଚ୍ଛା କ'ଣ। ଆମେ ଗତକାଲି ଆସ୍ୱାଦନ କରିଥିଲେ, ଜଣେ ପ୍ରକୃତ ସେବକ ତା ସେବ୍ୟର ହୃଦୟର ଭାଷାକୁ ସେ ପଢ଼ିପାରେ, ଯେମିତି ରୂପସ୍ୱାମୀପାଦ ପଢ଼ିପାରିଥିଲେ ସେମାନେ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ଭାବକୁ। ଉଦ୍ଧବ ହେଉଛନ୍ତି ଏ ପ୍ରକାର ଜଣେ ଚରିତ୍ର ଯାହାଙ୍କୁ ମଥୁରାରେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ମଥୁରା ହିଁ ଯାହାକୁ ପ୍ରେରଣ କରିଥିଲେ, ହେ ଉଦ୍ଧବ ତୁମେ ଯାଅ ବ୍ରଜକୁ, କିନ୍ତୁ ତୁମେ ହିଁ ମୋର ଅତି ନିଜର, ତୁମ ବିନା କିଏ ଅଛନ୍ତି ଏଇଠି? ଠାକୁରଜୀ ନିଜର ଅନ୍ତର ସମସ୍ତ ସନ୍ଦେଶକୁ ତାଙ୍କ ବହୁ
प्राण बल्लभ सुप्रेष मान प्रति उद्धव के माध्यम प्रेरण कर पितामात को भी संतुष्टि प्रदान कर उद्धव के माध्यम संपूर्ण ब्रज जो कृष्ण विरह व्यतीत थिला से ब्रज विधुर विरहा विरहिणी व्यतीता से हनुमान से गोपी मान को संतुष्टि करने सांत्वना प्रदान करने उद्धव भी से निजुक्ति कले उद्धव तुम ही जाओ कहीं से बड़े विद्वान थे मंत्री थे सी जदि जाए जीवे तो समस्त गुरुत्व देवे आसे प्रस्थान पर भी यदि से उपस्थापना करे ब्रज विषय तेल मथुरावासी विश्वास करे बहुत कारण अच्छे ये उद्धव जन महामती महामती अर्थस्थ विद्वान ने जो मती भगवान पाखे अनुरूपति थिला जार मती साविद्या तन्मर्ति जया जार मती भगवान पाखे अनुराग अनुरक्ति हिताए से मती महान मुक्ति महाशब्द महान सबुठ महान हो भगवान भगवान सहित जार मती युक्त ता मती महान मती ही जाए महामती जिन महाभाग रोहिणी रोहिणी च महाभाग सुखजी जी कहले रोहिणी च महाभाग रोहिणी को महाभाग्यवती कहले कहीं ना जिते सब वसुदेव जिते पत्नी थी अष्टपत्नी मध्य रोहिणी एकमात्र पत्नी जी कृष्ण को बाल्यला दर्शन करते बड़ भाग्यवती कह महाशब्द लगे कृष्ण सहित संबंधित होता ये जो महामती उद्धव जितने शुणिले नारद मुखर से बर्तमान कृष्ण इच्छा को ही कृष्ण आदेश को ही चरितार्थ करने उपस्थ से निजे प्रकाश कर सभा मध्य श्री सुखदेव कहले हे राजन महामती उद्धव देवर्षि नारद पूर्वोक्त वाक्य श्रवण करी एवं सभागण सभ्यगण भगवान श्रीकृष्ण हृदगत अभिप्राय सम्यक रूपे अवगत ही कहकु लगे ये हूँ अनन्य भक्तर विलक्षण सभा शरणागत भक्त इतने आमर भी कहला उपयुक्त सर्वश्रेष्ठ शिष्य के तीन प्रकार शिष्य वर्णना कर गुरु विशेषकर उत्तम शिष्य जो वर्णना कराला कि अच्छा शिष्य गुरु सेवार रत हो कि गुरुदेव जहाँ कहे कर आउ किसी अच्छे गुरुदेव किसी कह देखें तर अंतर्नित भाव को बुझीपर से इच्छा मुताबक कार्य करती पुत्र कह जाए जे पितार अंतर्नित भाव को हृदबोध करी पितांकर इच्छा को अभिप्सा को चरितार्थ करने साकार रूप जी दिए बा संतुष्ट कर से पूरा शिष्य उपयुक्त उत्तम शिष्य कहला उत्तम भक्त ही कहे भगवान इच्छा को जानपारती बहुत इच्छा को तेणुक उद्धव जी जड़े उच्चकोटीर महान भक्त से श्रीकृष्ण अंतर इच्छा से बुझीपारे किसी शिष्य किसी अच्छा कहले शुणी किसी अच्छे जहाँ कहे ता करती किसी अच्छे कहवा दरकार ना न कह पूर्व से जाणीशुनी कर दिखती से मानक श्रेष्ठ कहला जो मैंने आदेश करने पूर्व इच्छा मुताबक सेव्यंकर इच्छा मुताबक सेवक जदि किसी कार्य कै सेवक को श्रेष्ठ कह जाए कृष्ण अभिप्राय को बुझीपार उद्धव जी कृष्ण जहाँ इच्छा ताही वर्तमान प्रकाश कर जन से बुझीपर जन जो प्रीति कर अनावल प्रीति जे जाक अंतर सहित प्रीति करे धीरे धीरे तार अंतर भाषा भी से पढ़ी पारे ये हूँ प्रणयर पाठ ये प्रीतिर पाठ ये से श्रीकृष्ण सहित जो मैंने संबंधीभूत जो मैंने आंतरिक सहित भल पाई कृष्ण को जापार ठाकुर जी इच्छा कौन भगवान कौन इच्छा कर सेवक मान जो सेवक सेवक मान मन भितर बेले बेले किसी गोटे करने प्रेरणा आसे ये कहते भगवत इच्छा
ତାଙ୍କ ମନ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଇଚ୍ଛା ମୁଁ ଠାକୁରଟା ଭୋଗ ଦେବି ବା ଠାକୁରଙ୍କୁ ପ୍ରଶୃଙ୍ଗାର କରିବି ଠାକୁରଙ୍କୁ ଉତ୍ସବଟି କରିବି ଠାକୁର ପାଇଁ କ'ଣ ଗୋଟେ କିଛି କରିବି ଏଇ ଯେ ସମ୍ବନ୍ଧନ ଭଗବାନ ସହିତ ଭଗବାନଙ୍କ ଇଚ୍ଛା ସେ ପୂର୍ଣ୍ଣ କରନ୍ତି ଆଜି ସାରା ବିଶ୍ୱରେ ଆଜି ଯଦି ଗୌଡ଼ୀୟ ବୈଷ୍ଣବ ଯେଉଁ ପ୍ରଚାର ଚାଲିଛି କେବଳ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଇଚ୍ଛା ପୃଥିବୀ ତା ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ତ ନଗରାଧିଗ୍ରାମ ସର୍ବତ୍ର ପ୍ରଚାର ହେବ ଆମର ନା ଯାରେ ଦେଖ ତାରେ କେ କୃଷ୍ଣ ଉପଦେଶ ଶୁଣ ଶୁଣ ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ଶୁଣ ହରିଦାସ ଯେ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଉଛି ଏଇଠି ଏଥିରେ ଆମର ପ୍ରଭୁପାଦ ବି କହିଛନ୍ତି ବା ବିଶେଷ କରି କହିଛନ୍ତି ଆମର ସିଦ୍ଧାନ୍ତରେ ଉଠରେ ଉଠରେ ଭାଇ ଆର୍ ତ ସମୟ ନାହିଁ ଭଜ କୃଷ୍ଣ ଭଲ ଉଚ୍ଚ ଗୌର ହରି ହେ ଭାଇମାନେ ଉଠ ଆଉ କାହିଁକି ନା ମୋହଗ୍ରସ୍ତ ଯେତେ ସବୁ ଯେଉଁମାନେ ମୋହଗ୍ରସ୍ତ ହୋଇଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ଗୁରୁବର୍ଗ କ'ଣ କରନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁ କ'ଣ କରନ୍ତି ଗୌଡ଼ିଆମାନଙ୍କୁ ପଠାନ୍ତି ଘରେ ଘରେ ଗୋଡ଼ିଆ ପଠାଏ ଘରେ ଘରେ ହାଁ ଗୋଡ଼ିଆ ଭକ୍ତମାନଙ୍କୁ ଘରେ ଘରେ ପଠାନ୍ତି ସେମାନେ ଯାଇ ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ କୁହନ୍ତି ଭାଇମାନେ ଉଠ ଉଠ ଭଜନ କର ଉଚ୍ଚ ସ୍ତରରେ କୀର୍ତ୍ତନ କର ଏଇ ହେଉଛି ଆମର ପ୍ରଭୁପାଦ ଧାରା ଏଇ ହେଉଛି ଭକ୍ତିବୀର ଧାରା ଏଇ ହେଉଛି ରୂପାନୁଗ ଧାରା କଳି ପରାହତ ଜୀବ ମାୟାର ପିଶାଚୀ କୋଳରେ ଶୋଇଥିବା ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଜାଗ୍ରତ କରିବା ପାଇଁ ଏ ଯେ ଅଭିନବ ପ୍ରୟାସ ଏମାନେ ସବୁ ଆମରି ଗୁରୁବର୍ଗ ଏମାନେ ଜାଣନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଇଚ୍ଛା କ'ଣ ଠାକୁରଜୀ କ'ଣ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ସେଇଥିପାଇଁ ଉଦ୍ଧବଜୀ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରକାଶ କରିବେ ଭଗବାନଙ୍କ ଇଚ୍ଛା ବିଶ୍ୱନାଥ ମହାମତିର ଆଉ ଗୋଟେ ବ୍ୟାଖ୍ୟା କରିଛନ୍ତି ସର୍ବମତକୁ ରକ୍ଷା କରି ସକଲକୁ ଆନନ୍ଦଦାନ କଲେ ସମସ୍ତ ମତକୁ ଉଭୟ ପକ୍ଷର ମତକୁ ରକ୍ଷା କରାଗଲା ସେ ଏ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଲେ ସମସ୍ତେ ଆନନ୍ଦିତ ହେଲେ କେମିତି ତାର ମଧ୍ୟ ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞର ପାଇଁ ଗମନେ ଦେବର୍ଷୀ ପାଦଙ୍କର ସମ୍ମତି ସଭ୍ୟଗଣଙ୍କର ଦୂତେର ଜରାସନ୍ଧ ମଧ୍ୟ ନିମିତ୍ତ ଗମନେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ଉଭୟ ପକ୍ଷୀ ସମ୍ମତି ଏହି ପ୍ରକାର ଉଭୟ ପକ୍ଷକୁ ସମ୍ମତି ଦିଆଗଲା ଯଜ୍ଞକୁ ଯିବା ପାଇଁ ସମ୍ମତି ଜରାସନ୍ଧ ସହିତ ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ପାଇଁ ଅନୁମତି କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଉଭୟକୁ ସମର୍ଥନ ଶ୍ରୀ ଉଦ୍ଧବ ବାଚ ବର୍ତ୍ତମାନ କହିବେ ୟଦୋତ୍ତମ ଋଷିଣା ଦେବ ସାଚିବ୍ୟଂ ଧାତସ୍ତୁ ସା କାର୍ୟଂ ପୈତୃ ଶିଷ୍ୟ ରକ୍ଷା ଚ ଶରଣୈ ଶୁଣା ଉଦ୍ଧୁଆଚ ହେ ଦେବ ହେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଋଷିଣା ନାରଦେନ ୟତ୍ ଉକ୍ତ କଥିତଂ ଯେ ନାରଦ ଯେଉଁ କହିଛନ୍ତି ଯକ୍ଷତ ଜାଗଂ କରିଷ୍ୟତ ପୈତୃଷ ଶ୍ରେୟସ୍ୟ ପିତୃ ଶଶୁ ପୁତ୍ରସ୍ୟ ଯୁଧିଷ୍ଠିରସ୍ୟ ତତ୍ ସାଚିବ୍ୟଂ ଯଜ୍ଞ ସାହାଯ୍ୟଂ ତ୍ୱୟା କାର୍ଯ୍ୟଂ କର୍ତ୍ତବ୍ୟଂ ତଥା ଶରଣୈ ଇଶନଂ ଶରଣାଭିଳାଷିନଂ ରାଜ୍ୟଂ ରକ୍ଷା ଚ କାର୍ଯ୍ୟଂ ଭବତି ଉଦ୍ଧବଜୀ କ'ଣ ଉତ୍ତର ଦେବେ
କହୁଛନ୍ତି ହେ ଦେବ ଦେବଶ୍ରୀ ନାରଦ ଯାହା କହିଛନ୍ତି ତଦନୁସାରେ ଯଜ୍ଞ ଅଭିଳାଷୀ ଆପଣଙ୍କର ପିତୃଶ୍ରେଷ୍ଠ ନନ୍ଦନ ଯୁଧିଷ୍ଠିରଙ୍କର ସାହାଯ୍ୟ ଯେପରି ଆପଣଙ୍କ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ସେହିପରି ଶରଣାର୍ଥୀ ରାଜାଗଣଙ୍କର ରକ୍ଷା ବି କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ବୋଲି ମନେ ହେଉଛି। ଦୁଇଟା ଅନୁମତି କଲେ କହିଲେ ଆପଣଙ୍କର ସମ୍ବନ୍ଧୀ ଆପଣଙ୍କର ସ୍ୱଜନ ଯିଏ ବାନ୍ଧବ ସେ ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜଙ୍କର ଯଜ୍ଞକୁ ଯିବା ଯେମିତି କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଉଚିତ ଆଉ ଶରଣାଗତ ରାଜାମାନଙ୍କୁ ରକ୍ଷା କରିବା ବି ଆପଣଙ୍କର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ। ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଯଜ୍ଞରେ ଉପସ୍ଥିତ ହେବା ଆପଣଙ୍କର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ, ଏଇଟା ଦେବର୍ଷି ନାରଦ କହୁଛନ୍ତି। ଆଉ ଜରାସନ୍ଧ ବଦ୍ଧ ଦ୍ୱାରା ଶରଣାର୍ଥୀ ରାଜାମାନଙ୍କର ରକ୍ଷା କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଯାହା ସଭ୍ୟମାନଙ୍କର ଦୂତଙ୍କର ଅଭିମତ। ତେଣୁ ଏହି ପ୍ରକାର ଉଭୟଙ୍କର ମତକୁ ଉପସ୍ଥାପନ କଲେ କିଏ ଉଦ୍ଧବଜୀ ମହାରାଜ ଉପସାହାର ଦେଇନାହାନ୍ତି। यष्टव्यं राजस्वेन दिक्चक्र जैना विभो अतो जरासुत जय उभयोर्थ मत मम। हे विभो दिक्चक्र जैना दिग्मंडल विजयिना युधिष्ठिरेण ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଦିଗ୍ବିଜୟ କରିବା ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ରାଜସ୍ୱେନ ତଦକ୍ଷେନ ଯଜ୍ଞନ ୟଷ୍ଟବ୍ୟଂ ଜାଗ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଇତ୍ୟର୍ଥ ଅଥ ଅସ୍ମାତ୍ ଦିଗ୍ବିଜୟତ ହେତୁ ଉଭୟାର୍ଥେ ରାଜ୍ଞ ରାଜସ୍ୱାର୍ଥ ଶରଣାଗତ ରକ୍ଷାର୍ଥସ୍ୟ ଜରାସୁତ ଜୟ ହଉ ଜରାସନ୍ଦ ପରାଜୟ ମୋ ମତ ସମ୍ମତ ହୁଅନ୍ତି। ହେ ବିଭୋ ରାଜା ଯୁଧିଷ୍ଠିରଙ୍କର ନିଖିଳ ଦିଗ୍ମଣ୍ଡଳ ବିଜୟ କରି ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞ ସମ୍ପାଦନ କରତେ ହେବେ। କାହିଁକିନା ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଚ୍ଛା କରୁଛନ୍ତି ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞ କରିବା ପାଇଁ, ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଦିଗ୍ବିଜୟ ସମ୍ରାଟ ହେବା ପାଇଁ। ତେଣୁ ଏଇଟା ସମୀଚୀନ ହେବ, ସମ୍ପାଦନ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞ। କାହିଁକି ନା ଅତଏବ ଏହି ଦିଗ୍ବିଜୟ ଉପଲକ୍ଷରେ ଜରାସନ୍ଧଙ୍କର ପରାଜୟ ହେଲେ ଶରଣାଗତ ରାଜାମାନଙ୍କ ରକ୍ଷା ଏବଂ ରାଜସ୍ୱ ସିଦ୍ଧି ରୂପ ଉଭୟ ପ୍ରୟୋଜନୀ ସାଧିତ ହେବେ ବୋଲି ଏହା ଆମମାନଙ୍କ ଅଭିମତ ଜାଣିବେ। ଏ ଦିଗ୍ବିଜୟ ଯଜ୍ଞ ଉପଲକ୍ଷରେ ଯଦି ଜରାସନ୍ଧ ପରାଜୟ ବି ହୋଇଯିବ ତାହେଲେ ଶରଣାଗତ ରାଜାଙ୍କର ରକ୍ଷା ବି ହୋଇଯିବ ଏବଂ ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞ ବି ସିଦ୍ଧି ହୋଇଯିବ। ତେଣୁ ଏଇ ହେଉଛି ଆମରି ମତ। ତାର ତ ଗୋଟିଏ ଗୋଳିରେ ଦୁଇଟା ଶିକାର, ଉଦ୍ଧଙ୍କର ମତ ଏଇଟା। କାରଣ ସେ ଦିଗ୍ବିଜୟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ତାର ତ ଦିଗ୍ବିଜୟ ପରିଭ୍ରମଣ ହେବ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ। ସେ ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣତା ପାଇଁ ଏ ଯେଉଁ ମହାରାଜାଙ୍କ ଯେଉଁ ଅଭିପ୍ରାୟ ଯେଉଁ ଦିଗ୍ବିଜୟ ଅଭିଳାଷ ଅଛି ତାକୁ ସାର୍ଥକ କରିବାକୁ ଥିଲେ ଏହି ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ ଆମେ ଜରାସନ୍ଧ ପରାଜୟ କରିପାରିବା, ରାଜାମାନଙ୍କୁ ରକ୍ଷା କରିପାରିବା। ତେଣୁକରି ଉଦ୍ଧବଜୀ କହୁଛନ୍ତି ଏକହି କାର୍ଯ୍ୟ ଦ୍ୱାରା ଉଭୟ କାର୍ଯ୍ୟ ସିଦ୍ଧ ହେବେ, ସେ ଯୁକ୍ତି ସମୀଚୀନ ଏହା ହିଁ କହୁଛନ୍ତି। ରାଜସ୍ୱ ସିଦ୍ଧି ପ୍ରୟୋଜନ ଏଇ ଉଭୟ ସିଦ୍ଧି, ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞ ଯଦି ସିଦ୍ଧି ହୋଇଯିବ ନା ପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଯିବ ତାହେଲେ ଉଭୟ କାର୍ଯ୍ୟ ସମ୍ପାଦିତ। କେମିତି ଦିଗ୍ବିଜୟ ବ୍ୟତୀତ ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞ ହୁଏ ନା। ରାଜସ୍ୱ ଯଜ୍ଞର ନିୟମ ହେଉଛି ଦିଗ୍ବିଜୟ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତା ଅର୍ଥ ସାରା ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ସେ ବୁଲିବ,
विशेषकर त्रिभुवनपुरा आर्य संस्कृति से जोड़ी जोड़ी जी सब राजा को परास्त करिए। सब राजा को परास्त कर सारा पर ही जड़े दिग्विजय सम्राट उपर घोषित हे नामित हे आश्चर्यज्ञ सिद्धि हे तेणु कौन राज दिग्विजय व्यतीत आश्चर्यज्ञ हुएना आ जरासंद बध व्यतीत दिग्विजय हुएना कारण जरासंद गोटे फाइटर योद्धा गोटे अच्छा सी जेदिन पर्यंत जरासंद को बध करा जाए से दिन पर्यंत दिग्विजय हो पारे आ दिग्विजय नहले राजस्वयज्ञ सिद्धि हेनी राजस्वयज्ञ से माने करती जो मैंने दिग्विजय होता आ दिग्विजय हवा थे सब जिते प्रतिद्वंदी मान को प्रतिहत करवा दरकार जरासंद तो जन महान योद्धा रही जीवित अवस्था ताकू युद्ध जयलाभ कलापर जो दिग्विजय हो तेणुपर फिर विचार कले राजस्व यज्ञ सिद्धिपाई जरासंद बंध निहाती आवश्यक जरासंद बंधटा प्रथम राजस्व यज्ञ निमंत्रण स्वीकार करा कर्तव्य प्रथम स्वीकार करूँ राजस्व यज्ञ निमंत्रण तापर राजरक्षा निमंत्रण किंतु तहार अंग सिद्धि प्रत्येक क्रियार दुई प्रकार अर्थकारी हे बा प्रत्येक क्रियाटी दुई प्रकार अर्थ कर आप स्वीकार करूँ राजरक्षा निमंत्रण राजरक्षा निमंत्रण केवल तांकर यज्ञ सिद्धिपाई रक्षा करिया कथा एक कथा प्रांजल बुझेदे ये भी जन मंत्री ना बड़ कूटनीतिज्ञ भी बहुत बुद्धिमान प्रत्युत्पन्न मतियांकर यही प्रकार परामर्श दे प्रत्येक क्रियाटी दुई प्रकार अर्थकारी हे प्रत्येक क्रिया दी दीटा अर्थ हम दीटा कार्य से अस्माकंच महान अर्थ हेते नैव भविष्यति यशश्च तव गोविंद राज्ञ बंधान विमुंचत हे गोविंद एतेन एव हि अनेन प्रसंगे नैव एहि प्रसंगरे अस्माकं च अस्माकं यादवानं अपि महान जरासंध जरासंध्यख्य प्रबल शत्रु निग्रह रूप प्रधान अर्थ प्रयोजन तथा बंधन जरासंधन रुद्धन राज्ञ रूपतिन विमुंचत बंधन उन्मोचयत तव जस कीर्ति च भविष्यति एहि जो निमंत्रण रक्षा कले आद्वारा सब कार्य सिद्धि हो आमर योद्धा मानकर जो जरासंध को युद्ध करने जो अभिलाष अच्छी सीटा भी सार्थक हम आ जरासंध द्वारा आबद्ध होता बंदी होता राजा मान को भी उद्धार करहब आ द्वारा आपणकर जश कीर्ति जगत रे उड्यमान हम हे गोविंद यही प्रसंग जरासंध पराजय हेले आम मान अर्थात जादव मान प्रबल शत्रु निग्रह रूप महाप्रयोजन सिद्धि हे जादव मान जी सारा ब्रह्मांड रे कीर्ति देवे महान योद्धा रूप से शत्रु निग्रह महाप्रयोजन एवं बद्ध नरपति मान मोचन हेतु आपणकर प्रभुत्व कीर्ति लाभ हेबे यही प्रकार परामर्श उद्धव जी दे जादव मान इच्छा ही पूर्ण हो शत्रु निग्रह रूप महान योद्धा बोली जगत रे कीर्ति हे विशेषकर राजा रक्षा करा तेणु आर द्वारा आपण जश कीर्ति ही जगत रे प्रचारित हो एपटे महाराज युधिष्ठिर यज्ञ भी समापन हो बुद्धिमान मान काम विशेषकर राजतंत्र रे कौन प्रजातंत्र रे कौन यही प्रकार बुद्धि गोटे गोटे कार्य करती जार दी तीन टा कार्य साधित हो चाणक्य इंति मिले महान अर्थनीतिज्ञ कूटनीतिज्ञ संस्कारक जहाँ भी हो
महान बुद्धिमान चाणक्य जी तांकर बुद्धि प्रकार से नीति को जगत चाणक्य नीति भी कहगला अक्रूर नीति उद्धव नीति अक्रूर नीति अक्रूर नीति अक्रूर नीति कह चाणक्य नीति भी कह चाणक्य नीति को भी किसी किसी राजा मान प्रयोग कर एत गोटे विराट नंदवंश को पराजय करी अल्प संख्यक सीमित संख्यक सैन्य मानक नहीं चंद्रवंश प्रतिष्ठित करते कम बड़ कथा ना तर प्रत्युत्पन्न बुद्धि खेल सी से प्रकार उद्धव जी जन महामती थे यही मंत्रणा दे देखते मार ये गोटे कार्य आपड़ खाली रक्षा करते निमंत्रण सब इच्छा पूर्ण हो जरा सन्धि पराजय स्वीकार करेंगे जादव मानक युद्ध अभिलाष रही चरितार्थ हे आ राजा मान उद्धार हो महाराज यज्ञ भी समापन उद्दिष्ट महादेव आर द्वारा आपण की जश कीर्ति हो ये हूँ बुद्धिमत मान काम जिते सब बड़ बड़ पोस्ट बस जिते सब मंत्री फंत्री हूँ राष्ट्र हो शेष करते एमती गोटे चाल करे द्वारा के सब कार्य साधित हो मोदी जी से प्रकार एक्सपर्ट ए प्रधानमंत्री जी अच्छा यही नीति में बड़ धुरंधर सी बड़ एक्सपर्ट से आज भारत विश्व दरबार बर्तमान आदृत होती भारत महिमा को सारा विश्व बर्तमान मानुच बुद्धिमान लोक कि आसन जगत एम कर आमरा सभ्य राजस्व यज्ञ निमित्त गमन द्वारा ही सिद्ध हे जरासंध बद्ध महान प्रयोजन कहे आम मैंने सभ्य निमंत्रण रक्षा करा दरकार यहाँ ही भद्र भद्रामी कहगला जीवा दरकार एपटे से गले ही आम जरासंध बद्ध हम सीधा भी आम आवश्यकता रही प्रकार मंत्रणा दे आपको कहगला मंत्रणा ये सब मंत्रणा एमती करते ना निज निज भर बस मंत्रणा करती ये सब जो बर्तमान कोरोना पाई जो सुपर प्लांट तैयारी करागला कौन सब सब नागर डाक करना आम बसती प्रधानमंत्री बसती गृहमंत्री बसती रक्षामंत्री बसती जहाँ कि स्वास्थ्य मंत्री बसती किसी बड़ बड़ परामर्शता बसते कतिपय बुद्धिमान लोकंर परामर्श से मंत्रण से आज ये भारत रूपरेख ताइ जो कोविड 19 रही जो यही नियम ना से मंत्रणा करते बुद्धिमान लोक मैंने करती से मनरू जहाँ सब प्रकट हुए ना जो बुद्धि से जगत में प्रचार करा जाए जगत लोक मानती सफलता मिले यही हूँ सिस्टम यहाँ उद्धव जी मंत्रणा कर उद्धव मंत्रणा भी ग्रहण कले सब सभासद माने सवई दुर्विषह राजा नागायुत समबले बलिनामपि चान्यसां भीमं समबलं विना आहरी कौन परामर्श दे बले बल विषय नागायुत समह नाग अयुत समने दस सहस्र हस्तितुल्य सह राजा जरासंध वही निश्चित समबलं तुल्य बल सालिन भीमं विना अन्यसं बलिनं ततो बलशालिनम अपीच दुर्विषह दुर्दश होती आहरी बढ़िया परामर्श दे कहले दस हजार हाथी बल हो जरासंध दस सहस्र हस्तितुल्य बल दस हजार हस्तीर बल
बलियान से जरासंध सहित युद्ध करने मोरी मत केवल भीमसेन ही उपयुक्त भीमं बिना अन्य एसांग बलिनांग अपीच दुर्विषह भीमं छड़ा ए प्रकार बलवान सहित युद्ध करने अन्यों के पक्षे दुर्दश दुर्विषह तेणु भीमदेव तस्य मृत्यु विहित इति भीमदेव द्वारा ही मृत्यु तार लिखी थी परामर्श हे देव उक्त राजा जरासंध दशसहस्र हस्तितुल्य बलशाली होइलो तुल्य बलशाली भीमसेन निकट हेते तार मृत्यु विहित बोलिया भीमसेन अपेक्षा अधिक बलशाली वीरगण निकट से दुर्दश रूप प्रतीत हो कौन परामर्श दे देखु हे प्रभु ये जरासंध जरासंध्र बधटा आमर प्रयोजन निहाती प्रयोजन जरासंध बध करा भी प्रयोजनता रही से बध कमी हे 10,000 हाथी बल सी ये बड़ अमित ए प्रकार पराक्रम सी ता सहित सम्मुख युद्ध किए प्रतिहत करु तुल्य बलशालीन किए भीमसेन ही एकमात्र समक्ष युद्ध करने ये बढ़िया मंत्री जी एमती अन्य मानक अपेक्षा भीमसेन ठार अधिक बलशाली मान जरासंध युद्ध करने परांगमुख मान कड़क कष्ट किंतु जरासंध्र मृत्यु भीम द्वारा ही विहित से कथा कहते सदे जरासंध के बद्ध करिवार उच्छुक जादवगण को लक्ष्य कर उद्धवजी कहीं कले जादव मानक यज्ञ फज्ञ कौन चिंताधारा ना से भावते पूरा प्रस्तुति पूरा रेडी से पूरा जरासंध सहित युद्ध करने पूरा क्षत्रिय ना क्षत्रिय रक्त किए ललकार कला किए टंकार कला से सही पार क्षत्रिय रक्त प्रभाव से आज्ञा जो दुर्योधन भीमसेन डाकुच ललकार कर मानस डूबी दुर्योधन लक्ष्मी कूल में बसते लक्ष्मी अंक बसते सी महान गोविंद जी कहगला लक्ष्मी कह ना कि भीमसेन जो ललकार कर रहीकि तार दुर्योधन शुणापर सही पड़ा से मैं क्षेत्रीय रक्त कि देख पूरा से माँ लक्ष्मी माँ मना कर मना कर सत्य मत छाड़ पलास मरियार जुग अच्छे क्षेत्रीय रक्त से रही पार ललकार बाहरी पड़े पूरा सुग्रीव गले पूरा ललकार कल हंकार कले बाली रही कि पूरा गदाधरी डे पड़ना मैदान को सेमती क्षेत्रीय रक्त से प्रकार ये जादव मान क्षेत्रीय थे एम युद्ध अभिलाषी प्राय जिते जरासंधर द्वारा आबद्ध होती बंदी मैंने शुणिले से समय रक्त टक टक गरम होगा पूरा खुजली आरम युद्धर से संतुल कर उद्धव जी कहते बर्तमान देख जरासंध ये अन्य सकले अधिक बल नए जरासंध अन्य कई बलशाली नाती यदि भीम समबल तथा श्रीकृष्ण व्यक्त केवल भीम द्वारा तार मृत्यु हे ना कौन कहले जरासंध सहित ताठ अधिक बलशाली कई नाते बद्ध कर भीमसेन एकमात्र समबलशाली और भीमसेन द्वारा ही से बद्ध हे श्रीकृष्ण साहज्य श्रीकृष्ण व्यतीत भीम समबल भीम तो जरासंध सहित समबल ये भी 10,000 हाथी बल हेले श्रीकृष्ण व्यतीत केवल भीम द्वारा तहार मृत्यु हे ना ये श्रीकृष्ण साहय न करे तो मृत्यु हम असंभव श्रीकृष्ण कहले ना
जरासंध सिग्नल दे युद्ध रोच कौन सिग्नल दे सीरिया सिग्नल दे घास धरी गोटे तृण धरिक दीपड़ा कर पड़ते जरासंध माँ आशीर्वाद था जरा ना राक्षसी तेरे श्रीकृष्ण के व्यतीत विशेषकर से तो देपर श्रीकृष्ण भगवान जाक जयसांग पक्ष जनार्दन जयस्तु तेसांग कुंती गांधारी भी कही कुंती भी कही भगवान जनार्दन जहाँ पक्ष अच्छे तार जय ही लाभ हो अर्जुन को सारा ब्रह्मांड हीरो बोली मना कला कि कौन देखाला महाभारत शेष अर्जुन ठाकुर जी कहते ओह्ल पड़ से कहते आप ओल्लांतु अरे कहली पूरा अर्जुन ओल्लाओ नाई पूरा आप ओल्लांतु शेष रथी तो अर्डर देवे टे ये सारथी ना ठाकुर जी बुझीपारे भगवान सब जानते तो तेणु ओह्ल पड़े जो ठाकुर जी ओह्ल कौन है रथ पूरा के जलिया पे आरंभ है पाताल दबिया पे आरंभ है किए कौन दबी जाऊँ किए से अर्जुन पूरा छलांग मार पूरा से ठाकुर जी कह अर्जुन भावुले तुम द्वारा कौन रथ तुमरी उपस्थित रथ आरूढ़ ठीक मैं संतुलन होना कौन कह भगवान थिले बोली कहीं ना तो पितामह भीष्म जिते सब बड़ बड़ मान रथी महारथी अधिरथी मान जो प्रलय कालीन जो सर्वर्षा जो होता सर्वृष्टि होता से मानकर मुखर तुम निज रक्षा कर पार था असंभव कह भगवान विद्यमानता जो रथ रथ जलीगला पूरा जो ठाकुर जी ओल्ल पड़े रथ जलिया आरंभ कला विशेषकर कह अर्थ है भगवान ही सब करगवान ही करना करी कर थाई मुई मो भी अन्य जी गोटे पत्र भी हलुच ठाकुर जी इच्छा ही हूँ भाई खाली अहमिका सहित आम भाव कर्ता अहम ये मान्यते निजी आम कर्ता हूँ मुझे हूँ ये आम अहंकार सत्यर अहंकार आभली अहंकार मूर्ख आम कहीं ना कि शरणागत भक्त सब भगवत इच्छा परिचालित होता है से सब भगवान संपूर्ण निर्भर होता है सी ए उद्धव जी कहते यदि जरासंध सहित समबलशाली भीमसेन तथा एकाकी भीमसेन के मारि पार ना श्रीकृष्ण साहय बिना यदि श्रीकृष्ण साहय न करते ना श्रीकृष्ण जब शरणागत न होता अर्जुन ताले ताकि कर्ण पूरा आकाश में उड़े उड़े ओहान करते तो हीरो से कर्ण कर्ण तो रियल हीरो वास्तव में भल लगे चरित्र महान योद्धा गोटे सम्मुख में कुंती कहले कर्ण मिले पांच अर्जुन मिले उभय योद्धा जेहेतु प्लस पॉइंट हूँ श्रीकृष्ण पर शरणागत अर्जुन आ माइनस पॉइंट हूँ दुर्योधन संग लाभ कले कर्ण दुर्जन संगर फल यहाँ असत्संग क्रिया यहाँ भगवत भगवान के शरणागत फल माने अजोग्य को योग्य कर दिखती असाधारण साधारण को असाधारण हो जाती हीरो पूरा रातारात जीरो हीरो जाए भगवान का शरणागत जो मान हूँ कहीं भगवान सब बड़ ना तांकर शरणागत भक्त हमें से बड़ करते से कथा भगवान तांकर शरणागत भक्त मध्य बहुत बड़ कर दिखती छोट रूप देखते नहीं सी जी आज सारा विश्व जब भगवान का नाम कीर्तन कर था ना शरणागत होते करोना फरोना किसी रही ना उड़ी पड़ा कि कलीर प्रभाव ना कली तो भोग कर सी जार जो समय आसे से भोग कर
सेति से भोगी जीवन जीवन से अवश्यमेव भोक्तव्यं शुभा शुभं कृताकृतं फलं जपागला आमर शुभ अशुभ कृत अकृतर कर्मर फल आमको निहाती भोग करा पड़ो भगवान ही से रूप से काल रूप से प्रकार ग्रहण करा पड़ो तर इंद्र डाक ने विशेषकर श्रीकृष्ण आसते इंद्र डाक नौकर आसले श्रीकृष्ण को स्वागत करे कहीं इंद्र गोटे बड़ घर या इनग्रेसन कर श्रीकृष्ण इंद्र तो से इंद्र उपेन्द्र स्वर्गर कौट कर उद्घाटन कर कृष्ण द्वारा कृष्ण बलराम दी भाई ठाकुर जी जानते इंद्र बड़ा गर्वीड़ा गोटे निजर वैभव निजर प्रतिपत्ति देखा से सब कर जाशु कौन कले रास्ता जंगल रास्त लोम शुनि तपस्या कर लोम शुनि कहगला जे कि गोटे ब्रह्म प्रलय पर ब्रह्मांकर मृत्यु पर अप्रकट पर से गोटे क्षय संस्कार हमें क्षयर हमें क्षयर कह जाए ना किए गुड़ी निजर आत्मीय लोक मल निजे सेविंग होचे नंडा होचे से लोम शुनि कौन कहते गोटे गोटे रोम उपाड़ी फपाड़ दिखती ये प्रकार शरीर पर गोटे चांदा हो मैंने के ब्रह्म मन पलि से बचीअ सनातन कल्प पुरुष से ये तो गोटे महान पुरुष से ठाकुर जी जाणी शुणी आश्रम बाटे गले इंद्र जानते अरे बाबा ये बड़ ऋषि महान ऋषि से बहुत इच्छा था बड़ प्रणाम कर लोम ऋषि आसे स्वागत करागला कृष्ण दिगला कृष्ण और इंद्र सब बस जहाँ कि फलमूल आप्यात करागला ठाकुर जी पलैले बाहर को इस समय इंद्र खाऊ ना कहीं से कुटिया भितर गोटे कोण से आसनटा खाली फड़फड़ हो गोटे आसनटा खाली धड़धड़ धड़धड़ होार से उठू पड़ू थोड़ी पूरा आसनटा ठाकुर जी जानते से मुछक मुछक हसुच्च कि इंद्रटा बुझीपारे आसनटा कहीं फल आसन गोटे बड़ जादू विद्या से खाऊ ना खाली चाहूँ श्रीकृष्ण पलैले से लोमश्री बोले कहले महाराज जी ना कौन निर्जीव वस्त्र कहीं चेतनमये ओ से कथा शुणु आपने आसवा पूर्व मुझे जराक्रांत थी मुझे ज्वर से पड़ी थी तीन चार दिन शोली ज्वर में पूरा सीभीयर पूरा ज्वर पूरा थरुला पूरा कितु ज्वर तो असुस्थ सेवा करेणु मुझ कौन कल मोर जौगिक शक्ति द्वारा मुझे ज्वर को प्रथम कहली तू पला ज्वर मत उत्तर देना कमी जीवी महाराज मुझे तो भोग करने आस मोर समय बर्तन आप भोग कर तीन चार दिन अच्छी ज्वर मत कहला आपण को यही तीन चार दिन मत भोग कराया पड़ो मत गोटे स्थान दिंतु ना कौटी बाध्य मुझे कौन कह मो पार किसी ना आसन टा कह आसन तू बस रही जा आसन भितर ज्वर बर्तन अवस्थान कर कंपुची सी इंद्र झाड़ बाहर पड़ ला कहे एत बड़ जो जगारूढ़ पुरुष ये कल्प कल्प लोमस महात्मा ब्रह्मांड ब्रह्मा प्रलय पर इंद्र ब्रह्मा प्रलय पर ब्रह्मांकर प्रलय पर गोटे गोटे लोम नष्ट होते बड़ महात्मा मध्य भोगिया पड़ी सर मु मूर्ख गोटे घर टी या ठाकुर डाक ना हे भगवान शिला डाकिले ना द्वार लज्जित होता करम फल भोगिया पड़ो भगवान ही सब कुछ ठाकुर जी सब कुछ जगत रही पाए शरणागत है जे सब किस उधार पाइज आमर जिते बुद्धि विचार सब कले सी आम को जहाँ देखना जिते जहाँ कले बंद होते आम कर पदक्षेप नौचे से तो भाई पूरा रेकर्ड कर भाग भागी जाऊँ मान आम जमी का ठाकुर जमी का गोटे गोटे फणा को पदाघात कर तार सब गर्व चुरमार कले ये सरकार ये वैज्ञानिक डॉक्टर जिते सब तैयारी कर गवेषणा कर कोरोना पूरा नाक मारी चलिए गोटे गोटे फणा भाग भागी चलिए अहंकार को बढ़ी बढ़ी बर्तमान 50,000 बढ़ीगलानी इन भारत में प्रतिदिन 50,000 आदि देखिए 10 दिन भर देखिए 15-20 दिन भर लक्ष्य हो प्रकार मानने से मानुनि क्या
ସମସ୍ତେ ଛୁଇଁଛି ଯାଇଛି। ଶରଣାଗତ ଯଦି ହେଇଥାନ୍ତି ବାସ୍ତରେ କିଛି ତା'ର ରିମେଡ଼ି ବାହାରିଥାନ୍ତା, କିନ୍ତୁ ସରକାର ତ ଅଜବ ସରକାର, କଳିର ପ୍ରଭାବ ସେ ଭୋଗ କରିବା ପାଇଁ ଆସିଛି, ସେ ଭୋଗ ତ କରିବ, ସେ କେଜଣ କ'ଣ କରାଯିବ। ଏଥିପାଇଁ ଏଇଟା କେମିତି ଜାଣିଲେ ସିଏ କହୁଛନ୍ତି, ମୁଁ ବୃହସ୍ପତିଙ୍କ ନିକଟରେ ଜ୍ୟୋତିଷ ଶାସ୍ତ୍ର ଅଧ୍ୟୟନ କରି ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଏଇ ବିଚାର କରି ରଖିଛି, ମୁଁ ଜାଣିଛି ବୃହସ୍ପତିଙ୍କ ପାଖରୁ ଜ୍ୟୋତିଷ ଶାସ୍ତ୍ର ଅଧ୍ୟୟନ କରିଥିଲେ ଉଦ୍ଧବଜୀ ବଡ଼ ବିଦ୍ୱାନ, ସେ ପୁରା ଗଣାପୋଛା କରି ଜାଣିପାରିଛନ୍ତି ଯେ ଜରାସନ୍ଧଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ଭୀମସେନଙ୍କ ହାତରେ, ତା ବି କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଇଚ୍ଛାରେ, ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ପ୍ରେରଣାରେ, ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ସହଯୋଗରେ ସାହାଯ୍ୟରେ, ବିନା ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ସାହାଯ୍ୟରେ କିଛି ହେବନି। ଯଦି ଠାକୁରଜୀ ଚାହିଁନଥାନ୍ତେ ତାହେଲେ ଏ କ'ଣ ମହାମାରୀ ବ୍ୟାପିଥାନ୍ତା, ଅସମ୍ଭବ। କାହିଁକିନା ଯାହା ବି ହେଉଛି ଆମେ ଯେମିତି କର୍ମ କରିବା ସେମିତି ଫଳ ଭୋଗିବା, ମଣିଷ ନିଜେ ନିଜେ ହିଁ ନିଜର ଆପଣା ହସ୍ତେ ନିଜର କୃତକର୍ମକୁ ନିଜେ ଆମେ ଭୋଗ କରୁଛେ। ସରକାର ନିୟମ କରିଦେଇଛନ୍ତି, ଦୋଷ କଲେ ଦଣ୍ଡ ପାଇବ, ଭଲ କଲେ ପୁରସ୍କାର ହେବ, ଏତେ ସରକାର କିଛି ଆସି ନିୟମ ତ ନିୟମ ହେଇଛି, ସେମିତି ଭଗବାନଙ୍କ ସୃଷ୍ଟିରେ କିଛି ନିୟମ ରହିଛି, ସେ ନିୟମକୁ ଯେଉଁମାନେ ଉଲ୍ଲଂଘନ କରିବେ ସେମାନେ ଦଣ୍ଡିତ ହେବେ। ଆଜି ଏଇ ଯେଉଁ ଏପିଡେମିକ୍ ଜମା ବ୍ୟାପିଛି ମହାମାରୀ, ତା'ର କାରଣ ହେଉଛି ଆମେ ନିଜର ମାନବିକତାକୁ ହତ୍ୟା କରିଦେଇଛେ, ସତ କଥା। ନିରୀହ ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କ ଉପରେ ଯେଉଁ ଅତ୍ୟାଚାର, ଯେଉଁ ହିଂସ୍ର ସ୍ୱଭାବ, ପୁରା ତମଗୁଣର ଯେଉଁ ପ୍ରଭାବ ସାରା ବିଶ୍ୱରେ, ତାରି ଦ୍ୱାରା ଆମେ ହିଁ ନିଜେ ଆକ୍ରାନ୍ତ ହେଉଛେ, ନିଜେ ଭୋଗିବନି କିଏ ଭୋଗିବ ସମାଜ। ସେଥିପାଇଁ ରକ୍ଷା ପାଇବା ଏକମାତ୍ର ରାସ୍ତା ହେଉଛି ସତର୍କତା ରଖିବା, କିନ୍ତୁ ଭଜନ କୀର୍ତ୍ତନ ଛାଡ଼ିବାନି, ହରିଭଜନକୁ ଛାଡ଼ିବାନି। ଯେତେ ହରିଭଜନ କରିବା, ଯେତେ ନିୟମ ଭିତରେ ରହିବା, ସତର୍କ ଭିତରେ ରହିକି ଆତ୍ମକଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ, ଏ ଗୋଟେ ବଡ଼ ସୁଯୋଗ ବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ବୁଲାବୁଲି ସେତେ ନାହିଁ, କାହା ସହିତ ମିଶାମିଶି ନାହିଁ, ଓ ସାହି ପଡ଼ିଶା ଦେଇ ଗପସପ ମାରିବା ସୁବିଧା ଆଉ ନାହିଁ, ନିଜ ନିଜ ଘର ଭିତରେ ନିଜ ନିଜ ଯିଏ ଯେଉଁ ରହିଛି ସେ ସେଠି ଲକଅପ୍ ହୋଇକି ଲକଡାଉନ୍ ହୋଇକି ରହିଲେ, ଏଥିରେ ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରକୃତ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକବାଦୀ, ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଯେଉଁମାନେ ମନୀଷୀ ଯାଉ କହିଲା ମହାତ୍ମା ଭଜନ କୀର୍ତ୍ତନ ଯେଉଁମାନେ କରନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଅପୂର୍ବ ସୁଯୋଗ ମିଳିଲା ଗୋଟେ ଆତ୍ମସମୀକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ, ତା ଉପରେ ଆଧ୍ୟାତ୍ମ ଚେତନ ଚିନ୍ତନ କରିବା ପାଇଁ, ସତରେ ଏ ଗୋଟେ ଅପୂର୍ବ ସୁଯୋଗ। ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ଦେହାତ୍ମ ବୁଦ୍ଧି ଜୋର, ଯେଉଁମାନେ ଖାଲି ସେଭଳି ବୁଲୁଥିଲେ, ଖାଉଥିଲେ, କୁକୁର ଘୁଷୁରୀ ଭଳିଆ ସବୁ ବୁଲୁଥିଲେ ଚାରିଆଡ଼େ, ଯୋଡ଼ ଯୋଡ଼ା ପାଟିମାନେ ଛେଳି ଭଳିଆ ଖାଉଥିଲେ ସବୁ, ସେମାନଙ୍କ ଅବସ୍ଥା ବଡ଼ ସାଂଘାତିକ ଅବସ୍ଥା, ତେଣୁ ତାଙ୍କୁ ଜେଲ୍ ଭଳିଆ ଲାଗେ ଗୋଟିଏ ମୁହୂର୍ତ୍ତ। କିନ୍ତୁ ବିଶେଷ କରି ସଂସ୍କାରବାନ, ବୁଦ୍ଧିମାନ, ସୁକୃତିବାନ, ପ୍ରଜ୍ଞାବାନ, ଧୀମାନ ଯାହା କୁହାଗଲା, ଚିନ୍ତନଶୀଳ, ବିଶେଷ କରି ଦାର୍ଶନିକ ବା ଯେଉଁମାନେ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକବାଦୀ, ଏହିସବୁ ସମାଜରେ ଏହି ସ୍ଥିତି ଲୋକମାନେ ଆର ପ୍ରକୃତ ଫାଇଦା ଉଠାଉଛନ୍ତି। ସେଥିପାଇଁ ଭଗବାନ ଯାହା କହନ୍ତି ପ୍ରାଣୀର ମଙ୍ଗଳ ସକାଶେ, ଆ ଦ୍ୱାରା କିଛି ବହୁତ କିଛି କଲ୍ୟାଣ ହୋଇଛି, ପରିବେଶ ବି ପରିଷ୍କାର ହୋଇଯାଇଛି, ଠିକ୍ ସମୟରେ ବର୍ଷା ହୋଇଛି, ବଢ଼ିଆ ଫସଲ ବି ହେବ, ଯେଉଁ ଜମି ସବୁ ଅନୁର୍ବର ହୋଇକି ଥିଲା, ଯେଉଁ ଜମି ସବୁ ଗୋଚର ହୋଇକି ଥିଲା, ଯେଉଁ ସବୁ ପାହାଡ଼ କଙ୍କଡ଼ ହୋଇକି ଥିଲା, ଯେଉଁଠି ମଣିଷକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଯାଉନଥିଲା, ଆଜି ସେଠି ପୁରା ଶସ୍ୟ ଶ୍ୟାମଳ ପୁରା ଭରା ସାରା ଭାରତର ସବୁ ହେଇଯିବ। ଏଇଟା ପ୍ଲସ୍ ପଏଣ୍ଟ, ଏଇଟା ପୁରା ଏଇଟା ଦେଖନ୍ତୁ, ପୁରା ସାରା ଘର ଗଢ଼ା ହେଇଗଲେ ସମସ୍ତେ, ବାପା ମାଆଙ୍କୁ ଯେଉଁମାନେ ପଚାରୁନଥିଲେ, ଉଡ଼ୁଥିଲେ ପୁରା ଫ୍ଲାଇଟ୍ରେ, ବୁଲୁଥିଲେ ଦେଶ ବୁଲୁଥିଲେ, ସେମାନେ ପୁରା ସବୁ ବାପା ମାଆଙ୍କୁ ମନେ ପଡ଼ିଲା, ଜନ୍ମ ମାଟି, ଜନ୍ମ ମାଆକୁ, ମାଆକୁ ମାଠିକି ସମସ୍ତେ ମମତା ଆସିଗଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ସବୁ ଗୋଟେ ଦୃଷ୍ଟି ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ କରୋନା ବର୍ତ୍ତମାନ ଭିତରେ ପାରିବାରିକ ସ୍ନେହ ବୃଦ୍ଧି କରାଉଛି, ତେଣୁ ବଡ଼ କୃପା ଏଇଟା ତାଙ୍କର। ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିବ ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଭଲ, ଆମେ କୁଆଡ଼େ ଯିବା ଦେଲେ ସେଥିରେ ଚାଲିଛି ଆମ ସଂସ୍ଥା, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, ଭଜନଟା ଗୁରୁତ୍ୱ କରିବା। ଆଉ ସବୁଠୁ ବଢ଼ିଆ କିଏ କୁଆଡ଼େ ଯିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ଆମର ତ ସାଧାରଣ ନିୟମ ଅଛି, ତେଣୁ ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ
ସୁବିଧାଟା ଅପୂର୍ବ ସୁଯୋଗ ଏଇ କୁଆଡ଼େ ଯିବା ଦରକାର ନାହିଁ, କିଛି ଖାଇବା ଦରକାର ନାହିଁ, କିଛି ମିଶିବା ଦରକାର ନାହିଁ। ଗଲେ ତ ସବୁ ଲକଡାଉନ ସଟ କ୍ୱାରେଣ୍ଟାଇନ ଦୁନିଆ ଜିନିଷ ଅଛି, ଗୋଟିଏ ଜାଗାରୁ ଭାଇ ଭଜନ କରେ, ସବୁଠୁ ଶାନ୍ତି ବଡ଼ କୃପା ଏ ଗୁରୁ ପ୍ରଭୁପାଦଙ୍କର। କୀର୍ତ୍ତନ କରିବା तोया भक्ति अनुकूल जे जे कार्य भक्ति अनुकूल परम जतने ताहा करिब निश्चय परम जतने ताहा करिब निश्चय भक्ति अनुकूल जत विषय संसारे करिब ताहा तेरति इंद्रियेर द्वारे भक्ति अनुकूल जे जे कार्य कथा जतन देखिब तुम धाम नयन भरिया तुम धाम तोमार प्रसाद देह करिब पोषण तोमार प्रसाद देह नैवेद्य तुलसी ध्यान करिब ग्रहण तोया भक्ति अनुकूल कार्य हय परम जतने ता करिब निश्चय कर द्वार करिब तो हर सेवा सदा कर द्वार करीब तो कर करीब तो मार से बस
ચાર બસતી સ્થલે સર્વદાર બસતી સ્થલે તો મારી સેવાય કામ નિયોગ કરીબ તમારે સેવા તોમર વિદેશી જને ક્રોધ દેખાઈબ ક્રોધ દેખાઈ এই রূপে সর্ববৃত্তি আর সর্বভাব এই রূপ তোয়ন কুল হয়ে প্রভুক প্রভাব তোয়া ভক্ত অনুকূল যাহা যাহা করি তোয়া ভক্ত অনুকূল তোয়া ভক্তি অনুকূল বলি তাহা ধরি জয় হো ভক্তি বিনোদ নাই জানে ধর্মা ধর্ম মোর ভক্তি বিনোদ নাই জানে ধর্মা ধর্ম ভক্তি অনুকূলতার হউ সর্বকর্ম ভক্তি অনুকূলতার হউ সর্বকর্ম অনুকূল যে যে কার্য পরম যতনিতা করিব নিতা ভক্তি যত্ন সহকারে পালন করিবি তোয়া ভক্তি অনুকূল যে যে কার্য পরম যত্ন ভক্তি ঠাকুর কোচান্তি হে প্রভু ভক্তির অনুকূল যে যে কার্য তাকে পরম যত্ন সহকারে পালন করিবি ভক্তি অনুকূল যত বিশেষ সংসারে এই বিশেষ সংসারে আপনার বস্তু মানুষ ইন্দ্রিয় মানুষ দ্বারা ভালো পাইবি করিব তাহাতে রতি ইন্দ্রিয়র দ্বারে এই জগতের সংসার তো বিশেষ সংসার ଏ ବିଶେଷ ସଂସାରରେ ମଧ୍ୟ ଭକ୍ତିର ଅନୁକୂଳ ଯେତେ ବସ୍ତୁ ଅଛି ସେ ବସ୍ତୁ ପ୍ରତି ମୁଁ ଇନ୍ଦ୍ରିୟମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଭଲ ପାଇବି ଧରନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଖାଦ୍ୟ ଅଛି ଯଦି ସେ ପ୍ରସାଦ ହୋଇଗଲା ଜିହ୍ୱା ଦ୍ୱାରା ତାକୁ ପ୍ରୀତି କରିବା ସମସ୍ତ ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ଦ୍ୱାରା ତାର ପ୍ରାୟ ଭକ୍ତି ଅନୁକୂଳ ଶୁଣିବ ତୁମାର ତୁମାର ଧାମ ନୟନ ଧରିବା ଆପଣଙ୍କ ଲୀଳା କଥା ମାନ ପ୍ରେମର ସେ କରିବି ଲାଳସା ତାଙ୍କର ତୋମାର ପ୍ରସାଦ ଦେହ କରିବ ପୋଷଣ ନୈବେଦ୍ୟ ତୁଳସୀ ଘ୍ରାଣ କରିବ ଗ୍ରହଣ ନୈବେଦ୍ୟ ତୁଳସୀର ଘ୍ରାଣ କରିବି
तमरी कृपा रे ही निज देह को मु धारण निज हाथ रे निरंतर आपण को सेवा करबी कर द्वारे करिब तुमार सेवा सदा तुमार बसिति तले बसिबे निज हाथ सेवा एवं जोठि आपणकर निवास आपणति जो अर्चन जोठि आपणको लीला विलास चलचि सेही स्थान रे मोर बसति स्थान हो तुमार सेवाय काम नियोग करिव तुमार विदेश जन क्रोध देखाइव आपणको मनको उपरे क्रोध प्रकाश करिवि एई भली समस्त कार्य एवं भावना गुड़ी को आपण को सेवा निजुक्ति करी यही रूपे सर्ववृत्ति आर सर्वभाव जित प्रकार भाव क्रोध हिंसा लोभ काम क्रोध लोभ मद इसु भाव जित प्रकार भाव अच्छी जिते प्रकार वृत्ति सब रही कामना इसु आपणकर सेवार लगे तया अनुकूल है लोभुक प्रभाव आपण को सेवारे मन निवेश करी आपण को विरोध करते नास्तिक लोक मान क्रोध प्रकाश करी ये समस्त कार्य भाव गुड़ आपण को सेवारे निजुक्त करी आपण को भक्त मान सुखकर समस्त कार्य को भक्ति अनुकूल बोली भावी भक्तिर अनुकूल कौटा जाणी आम ना आपणकर भक्त मान जहाँ करया भक्त अनुकूल जहाँ जहाँ कर आपणकर भक्त मान भक्त मानक सुखकर समस्त कार्य को भक्ति अनुकूल बोली जानी भक्ति भक्त गोटे तो मोबाइल देखु थो सब सुख आम कह भक्ति भक्तर भक्त मानक सुखकर सब कार्य को ना से विचार करा दरकार हो पारे से तर इंद्र तृप्ति कर भगवान को प्रीतिपाई जदि कौन भक्त समर्पित किसी क्रिया करी आस्वादनीय करणीय पालनीय कीर्तनीय जहाँ कि इंद्रिय सुख पर निजे भक्त किसी करुचे जो आम फॉलो करिया कराया आम विपद नवा से शास्त्र देखिए प्रकृत भक्त से ठीक कर्म करिए भक्त भक्त मानक सुख भक्त को सुख कौन दब भगवान को सेवा कले सुख मिले भगवान को प्रसन्नतार भक्त सुखी होता है भगवान को संतुष्टि भक्त संतुष्टि होता है यह प्रकार भक्ति अनुकूल भाव जो भक्त सब समर्पित कर से सब कार्य बोले कि अनुसरण करिया कथा इतने महाराज भक्त कहते आपणकर भक्त मान सुखकर समस्त कार्य को भक्ति अनुकूल बोली जानवी चलो भक्ति ठाकुर कौन जे मु धर्म अधर्म किसी जाने ना मोर समस्त कार्य आपण को भक्ति अनुकूल होकर धन्यता देख जे कि धर्म धर्म रक्षक धर्म को रक्षा करने आसे सी कहते मुझे धर्म कौन अधर कौन जाणी हे प्रभु आपणकर मोर समस्त कार्य मुझे करुच्ची भक्तिर अनुकूल हो सका उठले कौन प्रार्थना करुचे गणपति डेली पढ़ुच मन रोन के से मंत्र गुणगुण पड़ा बहुत पार्टी को ना कथ कह गीत गाय मणिया बड़े रेडी को शुभुचे ठीक कर कह
ଯେତେବେଳେ ମୋର ମୂର୍ତ୍ତି ଆସେ ରାତିରେ ଶୋଇଲା ବେଳକୁ କୁହାଯାଏ, ସକାଳୁ ଉଠିଲା ପାଇଁ କ'ଣ କୁହାଯାଉଛି? ସେତିକି କହିଲା ଶୁଣିକି କହିଲ ଅଧିକ କ'ଣ କୁହ? ଗଟ୍ ହେ ମୋର ପ୍ରାଣନାଥ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଠାରୁ ସକାଳୁ ଉଠୁ ଉଠୁ ପ୍ରାର୍ଥନା ଶୋଇବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୁଁ ଯାହା ବି ମନ ଦ୍ୱାରା ବାଣୀ ଦ୍ୱାରା ଶରୀର ଦ୍ୱାରା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବି ସବୁ ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରି ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରୀତ୍ୟାର୍ଥେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବି। ଯଦି କୌଣସି ବିସ୍ମୃତି ବି ହୋଇଯାଏ ତାହେଲେ କୃପା କରି ଆପଣ ମୋତେ ମନ ପକାଇ ଦେବେ ପ୍ରଭୁ, ଏ ପ୍ରକାର ପ୍ରାର୍ଥନା କହିଛନ୍ତି କିଏ? ଅନିରୁଦ୍ଧ ଦାସ ଜୀ ମହାରାଜ ପ୍ରାତଃ ସ୍ମରଣୀୟ। ଶୁଣିବା କଥା, ବଢ଼ିଆ ସୂତ୍ର ଦେଇଛନ୍ତି। ରାତିରେ ଶୋଇବା ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କ'ଣ କରିବ, ସକାଳୁ ଉଠିଲା ବେଳେ ପ୍ରାର୍ଥନା କ'ଣ କରିବ, ସେ ମହାରାଜ ଏତେ ଜୋର ଦେଇ କହିଛନ୍ତି। ଏଇ ଖାଲି ପ୍ରାର୍ଥନା ଟିକେ କରିଛନ୍ତି, ଶୁଣି ଶୋଇବା ଶଯ୍ୟା ତ୍ୟାଗ ଆଉ ଶଯ୍ୟା ଗ୍ରହଣ ସମୟରେ ଦେଖିବ ଏଇ ପ୍ରାର୍ଥନା ହିଁ ଦିନା ଦିନ ଆମର ମନ୍ତ୍ର ହୋଇଯିବ, ଇଏ ଦିନା ଦିନ ଫଳ ଆମକୁ ମିଳିବ। କିନ୍ତୁ କରିବା କରୁଛ ନା, ସକାଳୁ ଉଠିଲା ବେଳେ ହଉନଥିବ, ଉଠିକି ଦୌଡ଼ୁଥିବ ପୁରା ଟାଇମ ବାଜିବ କର, ସମସ୍ତେ କରେ ଭାଇ କିଏ ଜାଣିଛି ଆସନ୍ତାକାଲିରେ ସକାଳୁ ଉଠିନ ପରିବା, ଆଜି ଉଠି ପଡ଼ିଲେ ଦିନ ଭିତରେ ଅନ୍ତର୍ଦ୍ଧାନ ହୋଇଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନା କ'ଣ, ରାତିରେ ବିଛଣା ବି ଦେଖିନ ପାରିବା। ତେଣୁକରି ପ୍ରତ୍ୟେକଟା ମୁହୂର୍ତ୍ତ ଆମ ପାଇଁ ବଡ଼ ମୂଲ୍ୟବାନ, ଯାହା ଯାହା ମହାତ୍ମାମାନେ କହିଛନ୍ତି ପାଳନ କରିବା ଦରକାର। ଏଥିରେ ତ ପଇସା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଉନି, ମୋବାଇଲଟା ଦେଖୁଛେ ସେଇଟା ଦେଖିବା ପାଇଁ ଭଗବାନଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରିବା, ଏମିତି ହୁଏ ନା, ଅଭ୍ୟାସ ହେଇଗଲାଣି ସମୁଦ୍ର ସଲା। ହରେ କୃଷ୍ଣ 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 ହରେ ହରେ, ହରେ ରାମ ହରେ ରାମ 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 ହରେ ହରେ। ହରେ କୃଷ୍ଣ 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 ହରେ ହରେ, ହରେ ରାମ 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 ହରେ ହରେ। ହରେ କୃଷ୍ଣ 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 ହରେ ହରେ, ହରେ ରାମ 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 ହରେ কৃষ্ণ হরে হরে, হরে রাম হরে রাম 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 হরে হরে। Thank you.
हरि बोल हरि बोल बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल जय श्री श्री गुरु गौरांग अमेरिका गिरधारी राधा कुंज भेर सरकार जय राधा माधु राधा मधुम बृंद चंद सरकार जय तदे पिता ते संध्या पाठ कीर्तन जय श्रीमद्भागवत महापुराण जय साधन अभ्यास ते शुभ दिग से परिकित महाजय बलदेव विद्याश्रम विष्णु भट्ट ठाकुर महाराज जी श्रीधर स्वामी जी नारद बाबा जी उद्धव जी महाराज महाराज की जय जय श्री भक्ति ठाकुर महाराज की जय जय विष्णु पाद गुरुदेव परिषय महाराज भक्ति सिद्धांत सत्य से प्रभुपाद जय रूप सनातन गोपाल भट्ट दास बुंदे की जय सबंद सपरिक सपस्त प्रभुपाद पृष्ठ नामाचार्य ठाकुर जी और जय श्री राधा रानी जय सन वल वर्षनाथ स्वामी भक्ति